Hello everyone, this is Rushikesh Bankar, lecturer in Electronics and Telecommunication Engineering Department, NIT Polytechnic Nagpur. Our today's lecture is based on PA system and the unit number 2 is audio systems. So before start our today's lecture, first of all we will see what are the learning outcomes. So the learning outcomes of our today's topics are: you will able to learn about the basics of PA system. Then you will able to know the equipments required for the PA system. And you will able to know the applications of PA systems. So these are the learning outcomes of our today's topics. Then introduction. PA system is nothing but a public address system. So a public address system, that is PA system, is an electronic sound amplification and distribution system with a microphone, amplifier and loudspeakers used to allow a person to address a large public. So basically PA system kya hota hai? PA system ye ek aisi system hoti hai, ek aisi electronic sound system hoti hai jisme माइक्रोफोन यूज़ होता है, एम्पलीफायर यूज़ होता है और लाउड स्पीकर यूज़ होता है. तो इसमें क्या होगा, जब इनपुट हमारा साउंड रहेगा पीए सिस्टम को, तो आउटपुट में बहुत ज़्यादा लार्ज पब्लिक को सुनाई देगा, इस टाइप का साउंड रहेगा. तो ये एक पीए सिस्टम हो गई. द टर्म इज ऑल्सो यूज फॉर सिस्टम्स विच में एडिशनली हैव अ मिक्सिंग कंसोल एंड एम्पलीफायर्स एंड लाउड स्पीकर्स सुटेबल फॉर द म्यूजिक as well as speech used to reinforce a sound source such as recorded music or a person giving a speech or distributing the sound throughout a venue or building. So this is our PA system. तो देखो इसमें क्या है, माइक्रोफोन 1, देन माइक्रोफोन 2, एंड दिस इज बैकग्राउंड म्यूजिक, देन जोन 1, जोन 2, जोन 3. तो इनपुट हम यहाँ से माइक्रोफोन से दे रहे हैं, देन यहाँ पे प्रोसेसिंग हो रही है और आउटपुट में हमें इससे आउटपुट मिल रहा है जोन 1, जोन 2 से आउटपुट मिल रहा है, जोन 3 से आउटपुट मिल रहा है. सो ये कंप्लीट सिस्टम हो गई हमारी PA सिस्टम. Now basically what is a PA system? So a public address, that is PA system, is anything that amplifies the sound so more people can hear it. The most basic example might be a megaphone or a single microphone and speaker used to make someone's voice louder. And PA system consists of input sources, then amplifiers, then control and monitoring equipment and loudspeakers. So the equipments required for PA system are input sources, amplifiers, control and monitoring equipment and loudspeaker. Then the primary input sources are microphones for live announcements and a source of recorded sound. So primary input kya ho gaya? Primary input source loud PA system ka microphone, because वो input है. Then there may be a system which allows operators or automated equipment to select from a number of standard pre-recorded messages. These input sources are fed into the pre-amplifiers and signal routers that determine the zones to which the audio signal is fed.
then the pre-amplified signals are then passed into the amplifiers. And depending on the local practices, these amplifiers will usually amplify the audio signals to 50 volt, 70 volt or 100 volt speaker line level. तो जो ऑडियो सिग्नल की स्पीकर लाइन लेवल है वो क्या है, 50 होल्ड, 70 होल्ड और 100 होल्ड. सो द कंट्रोल इक्विपमेंट मॉनिटर्स द एम्पलीफायर्स एंड स्पीकर लाइंस फॉर द फॉल्ट्स बिफोर इट रीचेस द लाउड स्पीकर्स. तो जो कंट्रोल इक्विपमेंट होते हैं वो क्या मॉनिटर करते हैं, एम्पलीफायर और स्पीकर लाइन को. अगर उसमें कुछ फॉल्ट है एम्पलीफायर में या स्पीकर लाइन में, तो बिफोर इट रीचेस द लाउड स्पीकर वो फॉल्ट हमें कंट्रोल इक्विपमेंट से पता लग जाएगा. द लाउड स्पीकर इज यूज्ड टू कन्वर्ट इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स इनटू साउंड. तो लाउड स्पीकर का फंक्शन क्या है, टू कन्वर्ट द इलेक्ट्रिकल सिग्नल इनटू साउंड सिग्नल. सो दिस इज कम्प्लीट पी ए सिस्टम. तो यह कम्प्लीट पी ए सिस्टम हो गई, ये हमारा माइक्रोफोन हो गया, दिस इज मिक्सर, देन दिस इज मेन एम्पलीफायर मोनिटर एम्पलीफायर, दिस इज मेन स्पीकर एंड दिस इज मोनिटर स्पीकर. तो ये कम्प्लीट हमारी पी ए सिस्टम हो गई. अगेन दिस इज द पी ए सिस्टम, ये हमारी पी ए सिस्टम, ठीक है. ये स्पीकर हो गया, देन ये कॉल स्टेशन, दिस इज पी सी, देन स्विचिंग हब हो गया ये, दिस इज लैन कनेक्टेड, दिस इज एम्पलीफायर. तो ये कम्प्लीट हमारी पी ए सिस्टम हो गई. सो माइक्रोफोन, अ माइक्रोफोन और माइक और माइक इज एन एकॉस्टिक टू इलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर और सेंसर दैट कन्वर्ट्स द साउंड सिग्नल इंटू एन इलेक्ट्रिकल सिग्नल. तो माइक्रोफोन ये पीए सिस्टम का पहला और बेसिक दैट इज प्राइमरी इक्विपमेंट है. तो माइक्रोफोन क्या होता है, इट इज़ अ एकॉस्टिक टू इलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर और सेंसर जो कन्वर्ट करता है साउंड सिग्नल इनटू इलेक्ट्रिकल सिग्नल में. देन द माइक्रोफोन्स आर यूज्ड इन मेनी एप्लीकेशंस सच एज टेलीफोन्स, टेप रिकॉर्डर्स, हियरिंग एड्स, मोशन पिक्चर प्रोडक्शन, लाइव एंड रिकॉर्डेड ऑडियो इंजीनियरिंग एक्सेट्रा. तो ये सब एप्लीकेशंस हो गई माइक्रोफोन की. सो दिस इज अवर माइक्रोफोन. देखो ये माइक्रोफोन हो गया, दिस इज माइक्रोफोन. अब डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के वो माइक्रोफोन होते हैं. दिस इज माइक्रोफोन, इसको हम माइक बोलते हैं, ये भी माइक हो गया एंड दिस इज आल्सो माइक. देन मिक्सर. सो There have been two conventional categories of live sound mixers for quite a while. तो मिक्सर के दो टाइप्स है, एक है powered analog mixers and second is unpowered analog mixers. तो इस टाइप के मिक्सर्स है, this is powered mixer and this is a digital mixers. Then amplifier. So an amplifier is a device for increasing the power of a signal by the use of an external energy source. तो amplifier का function क्या है, amplifier ये एक ऐसा device है जो signal का power increase करता है by the use of external energy source. Then in an electronic amplifier the input signal is usually a voltage or a current. तो electronic amplifier का जो input है, input signal वो क्या हो सकता है, एक तो वोल्टेज या फिर करंट. सो दिस इज द एम्पलीफायर. तो ये हो गया हमारा एम्पलीफायर. देन लाउड स्पीकर.
So, a loudspeaker or speaker is an electroacoustic transducer that produces sound in response to an electrical audio signal input. तो लाउड स्पीकर ये क्या होता है? लाउड स्पीकर मतलब स्पीकर जिसको बोलते हैं हम. ये एक इलेक्ट्रो एकॉस्टिक ट्रांसड्यूसर है जो साउंड प्रोड्यूस करता है. किसमें? इन रिस्पॉन्स टू इलेक्ट्रिकल ऑडियो सिग्नल इनपुट पे. देन द मोस्ट कॉमन फॉर्म ऑफ लाउड स्पीकर यूजेस अ पेपर कोन सपोर्टिंग अ वॉइस कॉइल इलेक्ट्रोमैग्नेट एक्टिंग ऑन अ परमानेंट मैग्नेट बट मेनी अदर टाइप्स एग्जिस्ट. आप जनरली लाउड स्पीकर जो होते हैं वो कैसे होते हैं? पेपर कोन टाइप के लाउड स्पीकर होते हैं. उसमें भी बहुत से टाइप्स होते हैं. सो दिस इज द लाउड स्पीकर. ये हमारे हो गए लाउड स्पीकर. नाउ पीओ मैपिंग. तो आज के टॉपिक्स को पीओ 1 मैप होता है, देन पीओ 3, पीओ 6 और पीओ 7, ये चार पीओ मैप होते हैं. सो थैंक यू.